को खाना डालती हूँ। पिजन्स भी आते हैं, स्पैरोज भी, क्रो भी, और कभी कभी एक दो पैरेट भी आ जाते हैं। और वो रोज यहाँ पे खाना खा के जाते हैं। मैं जब भी देखती हूँ ना वो यहाँ पे खाना खा रहे थे, बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, और आपको एक और अच्छी बात बताऊं कि परिंदे जिस घर में भी खाना खा के जाते हैं वो उस घर के लिए दुआ करके जाता है। तो आपके घर भी अगर कहीं जगह बनी है तो आप वहाँ पे भी परिंदों को खाना डाल दिया करें, वो आपके लिए भी दुआ करके जाया करेंगे।